नंबर 1, मगरमच्छ की पाचन शक्ति इतनी तेज होती है कि वे एक कील को भी पचा सकती है। नंबर 2, दुनिया में थाईलैंड एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर सफेद आदि पाए जाते हैं। नंबर 3, कुत्ते इंसानों से तेज देखते हैं लेकिन वह रंगीन नहीं देख पाते। नंबर 4, चूहे और घोड़े कभी उल्टी नहीं करते। नंबर 5, सांप अपनी आंखों को खोलकर सोता है। नंबर 6, गरनाइल मछली एकमात्र ऐसी मछली है जो पानी में तैरती है, जमीन पर चलती है और हवा में उड़ती है। नंबर 7, अमेरिका का कंगारू रेट जिंदगी में पानी पिए बिना जीता है। नंबर 8, बिच्छू अपनी जिंदगी में केवल एक बार ही बच्चे पैदा करता है और उसके तुरंत बाद वो मर जाता है। नंबर 9, उल्लू को केवल नीला रंग ही दिखाई देता है। नंबर 10, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली बीटा चिड़िया के पंख 9 रंग के होते हैं।